ये अंकल जी अपने कुत्ते की जान बचा रहे हैं। दरअसल एक छोटा मगरमच्छ इनके कुत्ते पर हमला कर देता है और तभी अंकल जी उसे देखकर तुरंत कुत्ते की जान बचाने आ जाते हैं। वो लगातार कुत्ते को छुड़ाने की कोशिश करते हैं, पर ये बच्चा मगरमच्छ भी बहुत ताकतवर होता है। लेकिन ये अंकल जी कोशिश करना नहीं छोड़ते और फिर आखिर में ये अपनी पूरी ताकत लगाकर कुत्ते को छुड़ा ही देते हैं। इस मासूम कुत्ते की जान इस बहादुर अंकल की वजह से बच जाती है। तो दोस्तों, इस दिलदार अंकल जी के लिए एक लाइक तो बनता है।